दालचीनी दालचीनी का इस्तेमाल हमारी किचन में बहुत ही चमत्कारी माना जाता है। दालचीनी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से, एंटी फंगल गुणों से, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है। दालचीनी अगर आपको ज़्यादा खांसी है और दालचीनी का एक छोटा सा टुकड़ा मुंह में डाल करके चूस लिया जाए तो खांसी में बहुत जल्दी असर करती है। बैठे हुए गले को भी बहुत ही जल्दी राहत देती है दालचीनी। रोज़ाना टिप्स के लिए प्लीज़ पेज को फॉलो एंड शेयर।